जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है। यहीं पे तो गड़बड़ हो गया कि सोने की चिड़िया कह दिया देश को। अब सोने की चिड़िया कह दिया, छोटी सी चिड़िया, उसको अंग्रेजों ने खूब लूटा, खूब लूटा। चिड़िया थी, लूट लिया। लेकिन अब मोदी जी ने इसको बना दिया है सोने का शेर। अब कोई लूट के दिखाए। अब तो जिन लोगों ने लूटा था उनके देश का प्रधानमंत्री भारतीय है, सनातनी, दिन रात उसके यहां पूजा पाठ होता है। तो मैंने इसकी पंक्ति बदल दी। जहां डाल डाल पर सोने के शेरों ने किया बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा।